स्टॉप इफ यू आर टायर्ड ऑफ स्लो प्रोग्रेस। ये दो प्रोवर्ब्स आपकी लाइफ को इंस्टेंट चेंज कर देंगे। द अर्ली बर्ड कैचेस द वॉर्म मीन्स जो जल्दी स्टार्ट करते हैं वो आगे निकल जाते हैं। यू वेक अप लेट मीन्स यू स्टार्ट लेट, तो अपॉर्चुनिटी भी निकल जाएंगी। अर्ली स्टार्ट इज इक्वल टू अर्ली एडवांटेज। सक्सेस को भी तो फास्ट स्टार्ट पसंद है। आपकी क्लास टॉपर का सीक्रेट अर्ली स्टार्ट, नॉट अ रॉकेट साइंस।